राजस्थान में इन दिनों कफ सिरप का खौफ देखने को मिल रहा है। कई बच्चों की जिंदगियां इन दिनों दांव पर लगी हुई है। ये कफ सिरप जो मेरे हाथ में आपको एक खेप नजर आ रहा होगा, ये वही कफ सिरप है। इसका नाम अगर मैं बोलूं तो ये डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक कफ सिरप है। यानी जब बीमार बच्चे होते हैं, जब खांसी की समस्या होती है, तो उस दिनों ये सिरप जो है बच्चों को दी जाती है। साफ तौर पर इसमें ये भी थोड़ा जूम करके दिखाइए। इसमें ये लिखा है कि राजस्थान गवर्नमेंट इसे सप्लाई करती है और नॉट फॉर सेल है ये। एक्सपायरी डेट भी बकायदा लिखा हुआ है कि 2027 में इसकी एक्सपायरी होगी। परिवार का अब यही दावा है कि जो सिकर में इस वक्त की मेरी चूंकि मौजूदगी है, मेरे पीछे परिवार के लोग आपको नजर आ रहे होंगे। परिवार का दावा यही है कि इस कफ सिरप को पीने के बाद 5 साल के बच्चे की मौत हो गई है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग इसे पूरी तरह से कह रहा है कि ये लापरवाही हुई है, परिवार की लापरवाही हुई है और इसमें स्वास्थ्य विभाग का कोई रोल नहीं है। परिवार से ही हम जानेंगे। सबसे पहले ये कफ सिरप एक बार फिर से आपको दिखा रहे हैं। इस कफ सिरप ने परिवार का कहना है कि इनके बच्चे की जो 5 साल की उनकी उम्र थी, उनकी जान ले ली है। स्वास्थ्य विभाग ये कह रहा है कि कोई रोल नहीं है, उन्होंने जो है ये मेडिसिन नहीं लिख के दी। क्या सच्चाई है? नहीं नहीं, हम वहीं से चिराना अस्पताल में, चिराना में, तो वहीं बच्चे को लेके गए थे 7वां महीना में, जुलाई में। तो हमारे पास रिकॉर्ड है। अब आप बोलने से थोड़ी होगा। वो पल्ला झाड़ रहे हैं कि नहीं, हमने हमारे यहाँ आए ही नहीं है, वो आके यहाँ दिखाए नहीं है। कैसे नहीं दिखाए हैं? हमारा बच्चा गया, हमारे को मालूम है। तो उनका रिकॉर्ड है, ऑनलाइन रिकॉर्ड हम निकलवाए, वो तो हमें रिकॉर्ड ही नहीं दे रहे थे। आपके पास कोई रिकॉर्ड है कि हाँ, हमारे आपने पास वो ऑनलाइन रिकॉर्ड है कि और हम कौन से बच्चा को, अस्पताल में आप लेकर ये के गए? चिराना अस्पताल है। चिराना अस्पताल से कुछ डॉक्टर लोग भी आए थे, उन्होंने देखिए बदमाशी भी की। ये देखिए इसका रेपर हटा के गए हैं, उन्होंने बदमाशी करके हम लोग से। दो यहाँ पे खेप है, हाँ ये, एक का रैपर आप कह रहे हैं उन्होंने ही हटाया। कब हाँ आए थे वो? वो यही वाला उस दिन दवाई हम लोग दिए थे, इसका रेफर ये आए थे परसों, पर 3 दिन पहले वो लोग यहाँ आए थे। तो देखिए रेफर हटा के चले गए हैं, और रेफर हटा के अपना वहाँ पे सीएमएचओ को रिपोर्ट दिए हैं। बोले यहाँ बच्चा आया ही नहीं है, यहाँ कोई कुछ दिखाया ही नहीं है बच्चे को। बोलिए ये ऐसा तो गंदा उन लोग का विचार है, गंदा उन लोग काम किए हैं। अच्छा, आप रिकॉर्ड की भी बात कर रहे थे। देखिए, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग और जो डॉक्टर्स है उनका ये कहना है कि उन्होंने ये प्रेस्क्रिप्शन नहीं लिख के दिया। प्रेस्क्रिप्शन वगैरह कुछ रिकॉर्ड आपके देखिए ना, हम पास? आपको ये रिकॉर्ड है आपके पास? बच्चे को 5 बार दिखाया हुआ है चिराना अस्पताल में, और वो हमारे पास रिकॉर्ड है। ये देखिए आपके सामने में रिकॉर्ड निकलवाया हुआ है। ये थोड़ा जूम इन करके भी अगर अब दिखाए तो देखिए ये लिखा हुआ है, यहाँ पे अस्पताल का भी नाम लिखा है कि ये अस्पताल का नाम है। उसके बाद जो पेशेंट है उनका नाम है, और किस डेट में वो बच्चों को यहाँ पे बच्चे को लेकर के आए थे, दिखाए थे। बकायदा डेट, टाइमिंग सब कुछ है। यानी 5 बार लेके आए हैं, और आखिर बार जो है वो 7 जुलाई को लेकर के आए थे आप बच्चे को दिखाने, और उसी समय आपको ये दिया गया था। हाँ जी, हाँ जी। लेकिन उन्होंने साफ नकार दिए, अपनी रिपोर्ट बना के भेज दी है कि नहीं, हमारे पास बच्चा दिखाने के लिए आया ही नहीं है परिवार। हमारे रिकॉर्ड में भी नहीं है। और लेकिन हम लोगों ने फिर ऑनलाइन रिकॉर्ड निकलवाए हैं, और हमारे पास ये प्रूफ है। हुआ तो क्या था उस दौरान बच्चे को? क्या बच्चे की पहले से कोई तबीयत खराब? पहले से कुछ भी नहीं था ऐसा। शाम तक खेल रहा था बच्चा। 9 बजे भी यहाँ माता बैठा रखे हमारे चौक में, गांव के चौक के अंदर, वहाँ भी खेल के आया है। घर आने के बाद में बढ़िया खाना वाना खा के आराम से सोया है। बाद में 2:30 बजे करीब बच्चा अपनी मम्मी से पानी मांगा है, पानी पिला दिया। तो सुबह जैसे ही उसकी मम्मी उठी तो बच्चा के कोई हलचल नहीं दिखाई दी उनको। 2:30 बजे के बाद में वो सो गए। सोने के बाद में हाँ, कब सिरप दी थी रात को। रात में कब सिर्फ देख के उसको सुलाया गया था। सुलाने के बाद खांसी की शिकायत थी? हल्का, शिकायत नहीं था, हल अच्छा, यही शीशी हम अपना बड़ा बेटा है उसको दिए हैं। सुबह में जब स्कूल जाने का तैयारी किया तो उसको खांसी आ रहा था, ये शीशी दिए। वो जैसे ही ये दवाई लिया सुबह, वो उल्टी कर दिया। लेकिन हम लोगों ने गौर नहीं किया। बोले यार नहीं, बच्चा है, नहीं समझ में आएगा। रात में फिर यही छोटा बच्चा को दिए कि चलो इसको हल्का खांसी आ रहा था, ज़्यादा खांसी भी नहीं था, हल्का खांसी था। और वो सुलाए, सुबह में एकदम बेहोशी की हालत में सिक्कर एसके अस्पताल लेके गए, वहाँ डॉक्टर ने तुरंत मृत घोषित कर दिया। तो क्या पहले भी आपने ये दवाइयाँ बच्चों को दी हैं आप लोग? पहले नहीं दी, उसी दिन खोली थी ये दवा। हम लोग उसी दिन ही खोले थे। ये दवाई हम 2 महीना पहले लेके आए थे, लेकिन कभी वैसा जरूरत महसूस नहीं हुआ। भाई पड़ा हुआ है, सरकारी अपना लेके आए हैं, अस्पताल से लाए हुए। आज जिस दिन जरूरत हुआ बड़ा बेटा को दिए, शाम को छोटा बेटा को दिए। तो 2 शीशी लेके आए थे। 2 शीशी में से कुछ ढक्कन दे दिए थे, पहले दे दिए, आराम आ गया, फिर वो दोबारा दे दिए। वो क्या दिक्कत है? मतलब पहले भी दिए थे, उस समय आराम आया? ये दवाई उसी समय, उससे पहले नहीं दी थी।
मतलब सुबह एक बच्चे को दूसरे को बड़े भाई को बच्चे को दी थी, लेकिन उसको उल्टी हो गई थी। उल्टी होके कफ वगैरह निकल के वो सारा खाना वगैरह खाया तो उल्टी के द्वारा पूरी दवाई वापस आ गई थी बाहर। तो हमने साइड इफेक्ट दवाई का नहीं रहा, लेकिन छोटे बच्चे को जब दिए तुरंत उल्टी हो गया तो उसको फिर वो असर ही नहीं हुआ उतना। उससे 3 साल बड़ा था वो बच्चा, वो 11 साल का था, 5 साल बड़ा था और उसके उल्टी हो गई। खाना सब निकल गया उसका। दवाई लेके सो चुका था, इसलिए उसको अंदर ही अंदर रिएक्शन कर। आरोप है जब ये ड्रग कंट्रोलर बोल रहे हैं कि 5 साल के बच्चों को ये अलाउ ही नहीं किया हुआ तो फिर ये डॉक्टर महेश कुमावत ये दवाई लिखे क्यों? जब 5 साल का बच्चा को अलाउ नहीं किया गया था ये दवाई तो लिखे क्यों फिर महेश कुमावत? इसमें सरासर डॉक्टर और पूरा प्रशासन आपका विभाग जो है सारा मिला हुआ है, भ्रष्टाचार चल रहा है एकदम। दवाई जब ये दवाई को सुने कि बैन भी कर दिए थे, पिछला सरकार इस दवाई को बैन किया हुआ था। केसेंस फार्मा, इसमें भी लिखा हुआ है कि केसेंस फार्मा, दवाई जहाँ से बैन किया, तस्वीरें फिर भी रिपब्लिक ये भारत सरकार- लगातार तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि केसेस फार्मा जो है अभी वहाँ पे ताला पूरी तरह से जड़ा हुआ है, क्योंकि ये मामला सामने आया और ये वही कफ सिरप है जो वहाँ पे बनाया जाता है, लोकली कंपनी है, ये भी लिखा है। और आपका ये कहना है जो जैसा कि रिपोर्ट्स भी सामने आए हैं कि 5 साल के ऊपर के बच्चों को दी जाती है, लेकिन आपका बच्चा 5 साल का था, डॉक्टर की तरफ से लापरवाही हुई है, ये आपका आरोप है। क्या अब आप मांग कर रहे हैं? अब मांग कर रहे हैं कि जो इस पे डॉक्टर पे एक्शन होना चाहिए, प्लस केसेंस फार्मा जो है उन पे एक्शन होना चाहिए, और जो भी इनके साथ मिली भगत में जो भी शामिल है उन सब पे एक्शन होना चाहिए। हमारा बच्चा तो चला गया, दोबारा आना नहीं है, तो कम से कम दूसरे का बच्चा इसमें, दूसरे बच्चे की कोई खतरा नहीं हो। तो हमारे आप लोग से यही मांग है कि इस दवाई को, केसेंस फार्मा को, सबको बैन कर देना चाहिए और कड़ा से कड़ा एक्शन लेना चाहिए। हम मुख्यमंत्री भजन लाल जी से यही उम्मीद करते हैं और किसी दूसरे बच्चे पे कोई इफेक्ट नहीं हो। 5 साल के बच्चे को ये दवाई नहीं देनी होती है, लेकिन डॉक्टर्स की तरफ से दी गई, जिसकी वजह से बच्चे की जान गई है। मैडम जांच जारी है और जांच के बाद ही हम कुछ बता पाएंगे। सर, कितनी कमेटी में कितने लोगों को शामिल किया गया है? 3 जने हैं मैडम, तो 3 जने जांच कर रहे हैं, जो भी असलियत आएगी वो आपको बता दिया जाएगा। सर, इसके साथ ही अगर हम इसमें भी देखिए लिखा हुआ है केसेंस फार्मा बाकायदा इस सिरप में भी लिखा हुआ है। इस कंपनी को 6 महीने पहले भी डिबार किया गया था। सवाल एक बहुत बड़ा ये भी खड़ा हो रहा है कि डिबार करने के बाद भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में आखिर इसकी सप्लाई क्यों हो रही थी? पहले भी खामियां निकली है इसकी, यहाँ तक कि 2023 में भी इसमें खामियां निकली थी इस कंपनी के दवाइयों में। मैडम मैं ये बता रहा हूँ आपको, सरकार जो भी आदमी इसमें दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने के पक्ष में है, और हमने कुछ कार्रवाई भी की है। आप यकीन मानिए सरकार बिल्कुल भी जीरो टॉलरेंस पे है, कोई भी लापरवाही नहीं बरते, ये हमारा है। तो जैसे ही हमारी कमेटी रिपोर्ट जाएगी, रिपोर्ट के बाद और हम जो भी सत्य तथ्य आएंगे हम आपको भरतपुर से भी ऐसा ही मामला सामने आया था, तो कमेटी क्या वहाँ भी जाएगी? कमेटी वहाँ पे जा रही है। और ये परिवार के भी लोग हैं यहाँ पे, कमेटी के लोग भी आए हुए हैं, एक आश्वासन भी दे रहे हैं, लेकिन सवाल ये है जैसे आप बता रहे थे कि छिंदवाड़ा के जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के लोग तो उन्होंने पूरी तरह से नकार दिया कि आप वहाँ पे पहुंचे ही नहीं कभी। आप हमें एक रिकॉर्ड भी दिखा रहे थे कि आपने जुलाई में बाकायदा अपने बच्चे को वहाँ पे दिखाया था। हमें तो रिकॉर्ड इसलिए आपको दिखाया है मैडम कि जहाँ से हम दवाई लिए हैं, जिस हॉस्पिटल से हम दवाई लिए हैं, वो हॉस्पिटल वाले तो एकदम सरासर नकार दी कि बच्चे को यहाँ दिखाने नहीं आए हैं। तो अगर मान लीजिए ऑनलाइन हमारे पास रिकॉर्ड नहीं होता, ऑनलाइन रिकॉर्ड निकलवाए हैं, अगर वो नहीं होता तो फिर हमारे पास क्या प्रूफ है? ये तो मतलब वो पीछा छुड़ाने वाला बात हो गया कि लिपापोती कर दी और काम हो गया हमारा, इसमें कोई दोष नहीं है। तो सरासर यहाँ सिराना हॉस्पिटल दोषी है और ये कंपनी वाले दोषी हैं, जो भी इनमें मिला हुआ है वो सब दोषी है। ऐसे बच्चों के साथ थोड़ी खिलवाड़ किया जा सकता है, ये बहुत गलत हुआ है मैडम। और हम एकदम सख्त सर को आए हैं, सर आए हैं, कमेटी वाले आए हैं, आश्वासन दे रहे हैं कि हम आपका पूरा सहयोग करेंगे जैसा हमसे होगा और सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे। देखिए अब आगे देखते हैं। मेडिकल टीम भी यहाँ पे पहुंची थी और मेडिकल टीम ने बाकायदा यहाँ पे स्टेटमेंट भी परिवार का रिकॉर्ड किया है। और मेरे हाथों में, ये जो मेरे हाथ में आपको एक ये कफ सिरप नजर आ रहा होगा, ये परिवार के लिए जो है काल बन के निकला है। और देखिए परिवार के लोग भी है, पिताजी भी है, ताऊ भी है, और यहाँ पे पूरे परिवार के लोग हैं जो बता रहे हैं कि इस कफ सिरप की वजह से जो है बच्चे की मौत हुई है। लेकिन स्वास्थ्य विभाग यहाँ पे पहुंचा, उन्होंने ये कहा कि प्रिस्क्रिप्शन में कहीं भी ये कफ सिरप नहीं दिया गया है, लेकिन यहाँ पे इसमें भी लिखा है कि नॉट फॉर सेल है, यानी गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान ये सब कफ सिरप दे रहा है। हाँ सही है कि ये वहीं से हॉस्पिटल से लाया हुआ है और कहीं से लाया हुआ नहीं है, गवर्नमेंट का दवाई है, फिर भी क्या बोल रहे हैं, नहीं बोल रहे हैं। आप लोग क्या मांग कर रहे हैं? क्योंकि देखिए ये केसन फार्मा बनाती है, कंपनी के बाहर जब हम गए ताला लगा हुआ था, यहाँ पे भी अभी मेडिकल की टीम यहाँ पे पहुंची है, जो कमेटी बनाई गई है, कमेटी से आपकी क्या कुछ बातचीत हुई? कमेटी वाले बोले हैं जो भी दोषी होंगे उन पे हम कार्रवाई करेंगे और सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे, स्टेटमेंट वगैरह लेके गए हैं
और हम मुख्यमंत्री जी से भी बोलते हैं कि इस पे रोक लगाई जाए। कैसी फार्मा जब पहले बैन थी तो आपने इसको इजाज़त क्यों दी, और इजाज़त अब दी है तो देखिए आज उसका नतीजा क्या है। तो इसके ऊपर बैन लगाया जाए, उसको एकदम सख्त से सख्त सज़ा दिया जाए। राजस्थान के आज कितने बच्चों पे इसका इफेक्ट पड़ा है, और हमारा बच्चा भी चला गया, हम लोग नहीं चाह रहे हैं किसी और का बच्चा भी जाए। तो मुख्यमंत्री जी से हमारा आवेदन है कि इस पे कार्रवाई किया जाए। कार्रवाई की जाए, लेकिन देखिए स्वास्थ्य विभाग जो है अभी भी वो ये कह रहा है कि जब तक रिपोर्ट प्रॉपर नहीं आ जाती है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं कि इसकी वजह से हुआ। उनका ये कहना है कि वो तो अब अपना फॉर्मेलिटी निभा रहे हैं, कार्रवाई करेंगे, आश्वासन देंगे, उससे कुछ नहीं होना। वो हम दवाई लेके आए, हम दवाई पिलाएं, हम दवाई से आज ये जहर है, सरासर ये जहर, ये तो बच्चे को दवाई थोड़ी है, तो जहर पिला रहे हम लोग। तो मुख्यमंत्री जी से एकदम हम लोग तो साफ साफ बोल रहे हैं। हम लोग रांची रहते हैं, हम लोग रांची मेरा मुख्यमंत्री जी से मिले हैं। हम लोग राजस्थान राइजिंग में उन्होंने इनवाइटेशन मिला था और हम लोग गए, हम लोग को बोले आइए राजस्थान आइए आप। तो आज राजस्थान आने का ये नतीजा मिला है, देखिए आप। मतलब परिवार जो है साफ तौर पर देखिए खफा है, स्वास्थ्य विभाग से भी खफा है। आप दादाजी भी हैं यहाँ पे। देखिए जब आप बच्चा जब गया डॉक्टर के पास, जुलाई की ही आप लोग बात बता रहे हो, उस समय ये दवाई दी गई थी। स्वास्थ्य विभाग कह रहा है उनकी तरफ से ये दवाई नहीं दी गई थी। दी गई है, वहाँ से बच्चे की मम्मी भी साथ गई है, दादी जी भी साथ गई है, और बाकायदा ये दवाई चिराना हॉस्पिटल से लाई गई है। और उसके बाद में पैकिंग शीशी को रखा गया है। और अभी बच्चे को ये दवाई दी गई थी तो क्या बच्चे की तबीयत ज्यादा खराब थी? ज़्यादा खराब नहीं थी, हल्की थोड़ी सी खांसी आई थी। खांसी आने के बाद में उसकी मम्मी ने रात को दवाई पिलाई, आधा ढक्कन दवाई पिलाई, और दवाई पिलाने के बाद में सुला दिया 10 बजे, 10:30 बजे करीब। फिर रात को 2-2:30 बजे करीब पानी के लिए बच्चा उठा, तो मम्मी को बोला मम्मी मेरे को पानी पिलाओ, तो 2:30 बजे करीब पानी पिला के फिर सुला दिया। तो सुबह उसकी मम्मी जैसे ही उठी तो बच्चे को भी उठाना चाह रही थी वो, लेकिन बच्चा मतलब बिल्कुल थोड़ी सी हलचल थी बच्चे में, हाँ बेचैन अवस्था में था बच्चा। तो अपने सास को और ससुर जी को उठाया और अस्पताल लेके गए तो वहाँ पे अस्पताल में यहाँ से तुरंत ही हॉस्पिटल लेके चले गए। सबसे मतलब बेतुका बयान देखिए ना, हम जिस हॉस्पिटल से दवाई लेके आए हैं वो बोल रहे हैं कि आप यहाँ से दवाई नहीं लेके गए हैं। सबसे मतलब बेतुका, हमारे पास रिकॉर्ड है, ऑन रिकॉर्ड, हम लोग ऑनलाइन से निकलवाए हैं, पूरा रिकॉर्ड है कि हम कौन कौन डेट से वहाँ से दवाई लेके आए हैं। ये कह रहे हैं, देखिए इनका ये कहना है कि हॉस्पिटल वाले जो है वो पूरी तरह से नकार रहे हैं कि आप वहाँ गए नहीं बच्चे को लेके। एकदम साफ मना करेंगे, हमारे यहाँ से दवाई नहीं लेके गए हैं। मतलब बेशर्मी का भी कोई हद होता है। अब पल्ला झाड़ना है, लेकिन ऐसा भी पल्ला मत झाड़िए कि आप एकदम सामने वाले को झूठा साबित कर दें। तो हम ये अस्पताल पे भी कार्रवाई होना चाहिए, जो कल ये स्टेटमेंट दिए हैं कि हमारे यहाँ से कोई दवाई नहीं, हमारे पास कार्रवाई की मांग जो है ये परिवार कर रहा है। और इसी के साथ देखिए बात अगर करें तो राजस्थान में अभी तक 2 ऐसे मामले जो है वो सामने आ गए हैं। यहाँ पे नित्यांश की माता जी हमारे साथ है। नित्यांश चूंकि अब नहीं रहे, परिवार का यही आरोप है कि ये कफ सिरप जो उनकी माता जी के हाथ में है, और इसमें साफ तौर पर यह भी लिखा है कि नॉट फॉर सेल है, राजस्थान गवर्नमेंट इसे देगी, आप बाहर प्राइवेट मेडिकल स्टोर से नहीं खरीद सकते हैं। और ये दवाई दी गई जिसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ी और उसके बाद बच्चे की डेथ हो जाती है। माता जी हमारे साथ हैं। माता जी देखिए आप भी बच्चों के साथ गए होंगे अस्पताल में, वहाँ पे क्या ये दवाई आपको दी गई थी, क्या कुछ बोला गया था, क्या शिकायत लेकर के गए थे, पहले आप ये बताएं। बच्चे को सर्दी जुकाम हो रही थी तो इसलिए उसको लेके गए थे वहाँ पे। फिर उन्होंने ये दवाई उसमें लिखी या नहीं लिखी, लेकिन हम लोग उससे वहाँ से लेके आए थे इसको। ये आपको डॉक्टर नहीं दवा दी? डॉक्टर ने दी थी ये दवाई। फिर उसको जब उस टाइम पे थोड़ी हल्की खांसी नहीं हुई थी और कल परसों उसको खांसी हुई थी, तब उसको दवाई दी थी, वो भी 5 ml दी थी। उसके बाद में उसको दे के सुला दिया गया था। फिर रात को 2 बजे उसने पानी मांगा है, पानी पिया है, उसके बाद में फिर सो गया। वो पानी पीने के बाद में फिर वो उठा ही नहीं। सुबह जब उसको उठाया तब वो उठा ही नहीं। इससे पहले कभी कोई शिकायत हुई? नहीं, कुछ नहीं हुआ उसके साथ। वहाँ से दवाई लेके आते थे? हम लोग वहाँ से लेके आते थे, सब बच्चों को वहीं दिखा के लाए थे। उनके पिताजी भी हमारे साथ हैं। देखिए इसमें तो लिखा हुआ है जो मैन्युफैक्चरिंग है वो केसेस फार्मा की तरफ से है। अब कई गंभीर आरोप भी लग रहे हैं इस पे। अगर हम बात करें तो इसमें पहले भी गड़बड़ी आई है, डिमार भी किया गया था, उसके बावजूद ये सप्लाई हो रही थी। आप लोग अब क्या सरकार से मांग कर रहे हैं? हम सरकार से मांग करते हैं कि हमारा बच्चा गया कोई बात नहीं, लेकिन और किसी का बच्चा नहीं जाए। उसके लिए ख़ास तौर से स्वास्थ्य मंत्री को इनको बर्खास्त करना चाहिए। मोदी जी बोलते हैं कि हमारे 140 करोड़ मेरी ही जनता है,
लेकिन उनको एक्शन लेना चाहिए कि भाई कि आगे किसी के बच्चे की जान नहीं जाए किसी गलत चीज़ वजह से, किसी अधिकारी की लापरवाही से, किसी कंपनी की लापरवाही से। उसका विशेष तौर से ध्यान रखिए। और हमारी कोई मांग नहीं है, कोई सोचते हैं भाई पैसा ले लेंगे, और हमारा कोई मांग नहीं है। हमारा मांग यही है कि किसी दूसरे बच्चे का नुकसान नहीं हो। हमारा बच्चा गया लेकिन दूसरों को बचा के गया है कि भाई दूसरा बच्चा नहीं इसकी वजह से नुकसान हो। अभी देखिए जो 3 सदस्य कमेटी का गठन किया गया है, कमेटी भी यहाँ पे आई, स्टेटमेंट बाकायदा उन्होंने रिकॉर्ड किया। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य विभाग एक एक्टिव नज़र आ रहा है, लेकिन उनका ये भी कहना है कि प्रिस्क्रिप्शन में तो उन्होंने ये दवाई लिखी ही नहीं थी, उनका ये कहना है। उसके बाद लोग चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो सबको ये दवाई देते हैं। हम लोग भी कभी जाते हैं तो बच्चों को भी वही दवाई देते हैं, छोटा को भी वही देते हैं, भाई इनका इतना ml कम कर देना, इनको बच्चों को दे देना। तो उनका तो वो कोई मतलब नहीं है, वो थोड़ी नहीं देखते हैं। वहाँ तो लिखा हुआ रहता है भाई कब सिरप देना है, बुखार का देना है, वो दे देते हैं। नहीं, बच्चों की दवाई अलग से देनी चाहिए भाई, ये बच्चों की दवाई है। कि बच्चे माँ के दिल का टुकड़ा होते हैं और इस कफ सिरप की वजह से देखिए किस तरह से कफ सिरप ने एक बच्चे की जान ले ली। आप क्या मांग कर रही हैं आप गवर्नमेंट से? मेरी तो यही मांग है कि किसी और बच्चे की जान न जाए। कफ सिरप को बैन कर देना चाहिए। देखिए मैं समझ रही हूँ आपके लिए बहुत दुख का ही पल है। उनका यही कहना है कि दूसरे बच्चों की जान ना जाए और जल्द से जल्द कार्रवाई करनी चाहिए। हालांकि इस दवाई पर रोक लगा दी गई है। माँ का रो रो करके बुरा हाल है क्योंकि बच्चे को एक मामूली सी शिकायत हुई, खांसी हुई, उन्होंने ये कफ सिरप दिया और उसके बाद उन्हें पता नहीं था कि ये कफ सिरप जो है इस तरह से काल बनकर इस पूरे परिवार के लिए आएगा। विजय महेश के साथ कोमल बहल, रिपब्लिक भारत।